डॉक्टर साहब खांसी आ रही है मुझे बहुत जोरों की, कोई दवा दे दीजिए। अरे जाके दारू पी ले, दारू पी ले, तेरी खांसी चली जाएगी। अरे ये कैसी उल्टी सीधी बातें कर रहे हो? अरे दारू पीने से मेरी खांसी चली जाएगी क्या? अबे दारू पीते पीते मेरा बाप चला गया, दारू पीने से मेरे बाप की पूरी प्रॉपर्टी चली गई, खुद मेरा बाप चला गया, तेरी खांसी क्यों नहीं जाएगा बे?